अस्सलाम वालेकुम वीवर, वेलकम माय चैनल प्राइम रेसिपी। आज की रेसिपी हम आपके साथ शेयर करेंगे चिकन बोटी बर्गर। रेसिपी पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें और कमेंट्स करके बताएं कि आपको रेसिपी कैसी लगी। चलते हैं रेसिपी की तरफ। बर्गर बनाने के लिए हमने तवा रख लिया चूल्हे पे। अब आप 2 स्पून इसमें ऑयल शामिल करें। अब हमारे पास ये चिकन है, ये फ्रोज़न चिकन है। आप चिकन के क्यूब्स भी ले सकते हैं। इसे मसाला मैरिनेट किया हुआ है, ये इसमें शामिल करें। थोड़ा सा सोते कर लें इसे। हमने ये फ्रोज़न चिकन लिया, आप दूसरा चिकन भी ले सकते हैं। मैन्यू कंपनी का। अब इसे उतार लें आप। अब फिर ऑयल डालें तवे पे। हमने एक अंडा लिया है, इसमें थोड़ा सा नमक शामिल करें और इसे फेंट के ऑमलेट डाल दें। अंडे को पलट लें आप, कोई बात नहीं, ये टूट गया तो ये आपने बर्गर पे लगाना है। इसे साइड पे कर दें। थोड़ा सा ऑयल और शामिल करें। मीडियम लो पे करें आप। ऑमलेट भी उतार लें आप। अब ये जो आपके पास बंद है इन्हें थोड़ा सा सोते कर लें। और ये दूसरा हिस्सा भी है इसका। ये बहुत इजी और क्विक बन जाते हैं।
ये हमारे पास मायोनीज़ है, ये लगाएं। ये मायोनीज़ हमने घर में बनाई है। आप भी हमारा चैनल वॉच करें, आपको रेसिपी मिल जाएगी इसकी। ऊपर से चिकन लगाएं आप। चूल्हा हमने बंद कर दिया है, तवा हमारा गर्म है। थोड़ी सी हमारे पास ये बंद गोभी है, ये लगा दें। ऑमलेट लगाएं इसके ऊपर। और ये चिकन लगाएं। और आप केचप भी लगा सकते हैं। इसके ऊपर केचप लगा लेते हैं एक के ऊपर। गरम है हमारा हाथ, जल